हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आज हम इस वीडियो में बताने वाले हैं आपको, अगर आप अपना कोई भी एंड्रॉयड डिवाइस है उसको कुछ वायरलेस ब्लूटूथ डिवाइसेस के साथ, जैसे कि अपना एयरपोड्स है या फिर ब्लूटूथ स्पीकर है या फिर ट्रू वायरलेस एयरपोड्स है, उसके साथ जब कनेक्ट करते हो तो ब्लूटूथ की साउंड अगर आपको बहुत कम आ रही है तो उसके लिए हम इस वीडियो में आपको एक सॉल्यूशन बताएंगे। उसके लिए देखते रहिए इस वीडियो को एंड तक। आगे जाने से पहले अगर ये चैनल पे आप पहली बार आए हैं तो आप सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे चैनल को, ऐसे अच्छे से और वीडियोस देखने के लिए, और लाइक कीजिए इस वीडियो को अगर आपको पसंद आए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए। सबसे पहले आप अपने एंड्रॉयड डिवाइस के सेटिंग्स में जाइए। सेटिंग्स में जाके ब्लूटूथ में जाइए। ब्लूटूथ में जाके ये दो जो डॉट्स दिख रहे हैं उस पर क्लिक कीजिए और एडवांस सेटिंग्स पे क्लिक कीजिए। अगर आपका ये मीडिया वॉल्यूम सिंक ऑफ है तो उसको ऑन कर दीजिए। लेकिन मेरा ये रिकमेंडेशन है कि जब आपका जो ईयरफोन्स है उसमें म्यूज़िक चल रहा हो और आपने लगाया हो तब ये प्रैक्टिस मत कीजिए, क्योंकि अगर जब ये ऑन करोगे तो आपका जो ब्लूटूथ का वॉल्यूम है वो बहुत ही ज़्यादा हाई हो जाएगा। मतलब जो आप पहले ऑफ के टाइम पे सुन रहे हो उससे इसमें डबल हो जाएगा। तो अगर आपके एंड्रॉयड डिवाइस में ये प्रॉब्लम आ रहा है कि आपका वो जो ब्लूटूथ ईयरफोन्स है या फिर स्पीकर्स है ब्लूटूथ के, जब मोबाइल से कनेक्ट करते हो और स्पीकर्स में साउंड कम आती है या ईयरफोन्स में काफ़ी कम साउंड आती है, तो ये मीडिया वॉल्यूम सिंक है, एडवांस सेटिंग में जाके इसको ऑन कर दीजिए, आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।